दोस्तों, मैं हूँ बीना पटेल राजकोट से और यहाँ एक हमें खांसी में बहुत शानदार रिजल्ट मिला है। आइए हम उनकी मम्मी की जुबानी से सुनते हैं कि इसको रेनाटस खा के क्या क्या फायदा मिला है। जी बताइए, कितने साल से आपके बच्चों को खांसी थी? मेरे बच्चे को, मेरा नाम विमलेश पांडे है, मेरे बच्चे का नाम अनुभव पांडे और इसको 9 साल से खांसी 4 साल से है और अभी इसको खांसी में बहुत राहत है। इसको मतलब कभी कभी खांसी आती है, हफ्ते में या दो हफ्ते में खांसी आने लगती है, फिर ठीक हो जाता है। और क्या क्या दिक्कत थी? इसके कान के पास बचपन से गांठ था, वो भी सही हुआ है, अभी चौथाई कर से तो बाकी है। और आपने इसको क्या खिलाया था? इसको मैंने रेनाटस खिलाया था, फूड सप्लीमेंट, और इससे काफी रिजल्ट आया है। कितने टाइम खिलाया? कितने टाइम से खिलाया? 3 महीना हो गए। 3 महीना हो गया। 3 महीने इसको पूरा हो गया है और ये बहुत अच्छा रिजल्ट मुझे मिला है। इसको स्वस्थ तो खाने और जो बीमार है उसको तो खाना नहीं चाहिए। थैंक यू।